देखो यार, मैंने बोर्नियो के बारे में बताया था कि हम कोई भी टाइप से मोबाइल को रिपेयर करने के लिए एक सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं, जिससे मोबाइल रिपेयरिंग करना काफी आसान हो जाता है, जिससे हम चेक कर सकते हैं कौन सा मॉडल और कौन सा पार्ट खराब है। तो चलो बोर्नियो को खोलते हैं और देखते हैं कि आखिर ये कैसे काम करता है। सबसे पहले हम बोर्नियो को ओपन करते हैं। ये थोड़ा सा खुलने में टाइम लेता है। उसके बाद हम यूजर नेम और पासवर्ड डालते हैं, फिर लॉगिन करते हैं। उसके बाद 5 आइकॉन में पहले वाले आइकॉन पर क्लिक करते हैं। उसके बाद मोबाइल फोन के सोल्यूशन में जाना है। इसमें हर प्रकार का मॉडल है, जिसमें आप जाकर देख सकते हैं कि कहाँ प्रॉब्लम है।